हाय हेलो नमस्कार ಸ್ನೇಹಿತರೆ ವೆಲ್ಕಮ್ ಬ್ಯಾಕ್ ಟು ಮೈ ಯೂಟ್ಯೂಬ್ ಚಾನೆಲ್ ಈ ವಿಡಿಯೋದಲ್ಲಿ ಸಂಕಲನಾತ್ಮಕ ಮೌಲ್ಯಂಕನ 1 ಸೆಪ್ಟೆಂಬರ್ 2025 कक्षा 7 वीं कक्षा विषय हिंदी ಇದರ ಮಾದರಿ ಪ್ರಶ್ನೆಪತ್ರಿಕೆ ಹಾಗೂ ಉತ್ತರಗಳನ್ನು ನೋಟ್ ತೆಗೆದುಕೊಳ್ಳಣ 7ನೇ ತರಗತಿ ಹಿಂದಿಯ ಮಾದರಿ ಪ್ರಶ್ನೆಪತ್ರಿಕೆ ರೋಮನ್ ಸಂಖ್ಯೆ 1 सही उत्तर चुनकर खाली जगह भरो पृष्ठ संख्या 1 इम्तिहान में पास होने के लिए डैश करना चाहिए उत्तर ऑप्शन बी परिश्रम एरने प्रश्न अध्यापक और विद्यार्थी पाठ में राधा डैश पढ़ती है उत्तर ऑप्शन ए विद्यालय नेक्स्ट मूरने प्रश्ने पेड़ डैश से पाने चूस लेता है उत्तर ऑप्शन ए जडोन से पानी चूस लेता है नाकने प्रश्न बालक अपने हाथ में डैश लेना चाहता है उत्तर ऑप्शन बी बंदूक नेक्स्ट आदने प्रश्ने भारत के राष्ट्र ध्वज में डैश रंग होते हैं। उत्तर ऑप्शन बी तीन रंग होते हैं। नेक्स्ट आर ने प्रश्ने चींटी डैश के दाल लेकर चल रही थी उत्तरा ऑप्शन सी चने लेकर नेक्स्ट एल प्रश्ने प्रश्न रसोई घर में डैश वस्तुएं देखी जाती है उत्तर ऑप्शन डी बर्तन गैस नेक्स्ट एंटने प्रश्न कहानी का बहुवचन रूप है उत्तर ऑप्शन ये कहानिया नेक्स्ट ने प्रश्न खुशी का विलोम शब्द है डी दुखी प्रश्न बालक का स्त्रीलिंग रूप है उत्तरा ऑप्शन ये बालिका नेक्स्ट रोमन संख्या दो निम्नलिखित को उनके अर्थ से ಮಿಲಾಯೇ ಹೊಂದಿಸಿ ಬರೀರಿ ಇರ್ತಕ್ಕಂಥದ್ದು ಇನಾಮ್ ಇನಾಮ್ ಪದದ ಅರ್ಥ ಪುರಸ್ಕಾರ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಮೆಹನತ್ ಮೆಹನತ್ ಪದದ ಅರ್ಥ ಪರಿಶ್ರಮ್ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಭಗವಾನ್ ಭಗವಾನ್ ಅಂತಂದರೆ ಈಶ್ವರ್ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಮದದ್ ಮದದ್ ಪದದ ಅರ್ಥ ಸಹಯೋಗ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ರೋಮನ್ ಸಂಖ್ಯಾತೀನ್ ಇನ್ ವಾಕ್ಯೋಂಕೋ ಕಿಸ್ನೆ ಕಹ ಕಿಸಸೆ ಕಹ ಈ ವಾಕ್ಯಗಳನ್ನು ಯಾರು ಯಾರಿಗೆ ಹೇಳಿದರು ಬರೀಬೇಕು ಪ್ರಶ್ನ ಸಂಖ್ಯಾ ಪಂದ್ರಹ ನಮಸ್ತೆ ಗುರುಜಿ ಉತ್ತರ್ ವಿದ್ಯಾರ್ಥಿನಿ ಅಧ್ಯಾಪಕ್ಸೆ ಕಹ नेक्स्ट प्रश्न संख्या सोलह हादिनार ने प्रश्ने कोशिश करने पर मैं हारूंगी नहीं उत्तर चींटी ने टीलू से कहा रोमन संख्या चार इन प्रश्नों का उत्तर लिखिए इखलाकीना प्रश्न कलेक्टर के उत्तर इसी प्रश्ने जीवन पथ पर बढ़ने के लिए हमें क्या करना चाहिए उत्तर जीवन पथ पर आगे बढ़ने के लिए हमें मेहनत में पढ़ना चाहिए खूब मेहनत करनी चाहिए पेड़ों के तीन हिस्से हो सॉरी हदनेटने प्रश्न पेड़ों के तीन हिस्से कौन कौन से होते हैं उत्तरा हदनेंट ने प्रश्न के पेड़ों के तीन हिस्से होते हैं पहले पत्ते और टहनिया दूसरा तना और तीसरा जड़े होते हैं हतोम्बतने प्रश्न जिसकी मेहनत उसकी जीत इस पाठ से हमें किन मूल्यों की सीख मिलती है ಹತ್ತೊಂಬತ್ತನೇ ಪ್ರಶ್ನೆಗೆ ಉತ್ತರ ಜೀವ ಮೆಹನತ್ ಜೀತ್ ಪಾಠ ಸೇ ಮೆಹನತ್ ಅನುಶಾಸನ್ ತಾ ಆತ್ಮವಿಶ್ವಾಸ ಜೈಸೆ ಜೈಸ ಹೈ ಮೇಸಟ್ಟ ಸೆ ತಕ್ ಹಿಂದಿ ಗಿನತಿ ಅಕ್ಷರ ಮೇ ಲಿಖಿ ಅರವತ್ತೊಂದರಿಂದ ಎಪ್ಪತ್ತರವರೆಗಿನ ಹಿಂದಿ ಅಂಕಿಗಳನ್ನ ಬರಿಬೇಕು ಅಕ್ಷರಗಳಲ್ಲಿ ಬರೀಬೇಕು इकसठ बासठ तिरसठ चौसठ पैंसठ छियासठ सड़सठ अड़सठ सट, उनहत्तर सत्तर इतने प्रश्न रसोई घर के अंदर मुन्ना मुन्नी क्या देखा उत्तरा रसोई घर के अंदर उन्होंने चकला बेलन चाकू छलनी को देखा नेक्स्ट रोमन संख्या पांच पद्य भाग पूरा करो पद्य भाग पूर्तिग इतने प्रश्ने रोज रोज सीमा डैश नाम कमाता उत्तर रोज रोज सीमा की खबरें सुन सुनकर मन नन्हा मेरा मुस मुसकर रह जाता अगर ना होता छोटा बच्चा तो लेकर बंदूक हाथ में मैं भी नाम कमाता ಈ ಪದ್ಯವನ್ನು ಬರೀಬೇಕಾಗಿರುತ್ತೆ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ರೋಮನ್ ಸಂಖ್ಯೆ ಛೇ ಆರನೇ ರೋಮನ್ ಸಂಖ್ಯೆ ಇನ್ ಪ್ರಶ್ನೋಂಕ ಉತ್ತರ ಲಿಖಿಯೇ ಇಪ್ಪತ್ತ್ ಮೂರನೇ ಪ್ರಶ್ನೆ ಹಮಾರೆ ರಾಷ್ಟ್ರೀಯ ಪ್ರತೀಕೆ ಬಾರೇಮೇ ಪಾಂಚ್ ವಾಕ್ಯ ಲಿಖಿಯೇ ಉತ್ತರ ನಮ್ಮ ರಾಷ್ಟ್ರೀಯ ಪ್ರತೀಕದ ಬಗ್ಗೆ ಐದು ವಾಕ್ಯಗಳಲ್ಲಿ ಬರೀಬೇಕಾಗಿರುತ್ತೆ भारत का राष्ट्रीय प्रतीक अशोक स्तंभ है इसमें चार शेरों की मूर्ति होती है यह हमारी शकित और साहस का प्रतीक है राष्ट्रीय प्रतीक का प्रयोग सरकारी कागजाते और मुद्राओं में होता है यह हमें राष्ट्रभक्ति और अनुशासन की सीख देती है इपतनाल प्रश्न जिसकी मेहनत उसकी जीत इस पाठ में आपको कौन से गुण पसंद आए और क्यों उत्तर मुझे चींटी के मेहनती पर और धैर्य के गुण बहुत पसंद आए चिंटी छोटी होने के बावजूद अपने काम को पूरी लगन और मेहनत से करती है वह धीरे धीरे धाने को उठाकर अपने घर तक ले जाती है और कभी हार नहीं मानती यही गुण हमें सिखाते हैं कि जीवन में कठिनाई चाहे जितनी हो मेहनत और धैर्य से सफलता जरूर मिलती है धन्यवाद